एक बार की बात है, एक बिल्ली और उसका बच्चा घूमने जा रहे थे। जहाज में बैठते ही बहुत ही खतरनाक सा भूचाल आ जाता है, जिसकी वजह से बिल्ली का बच्चा समुद्र में गिर जाता है और डूब जाता है। बिल्ली बहुत ही उदास हो जाती है। बिल्ली का बच्चा समुद्र के किनारे पहुंच जाता है। उसको वहाँ एक केला मिलता है। केला खाकर वह उदास होकर बैठ जाता है, क्योंकि उसको बहुत याद आ रही होती है अपनी माँ की। तभी वहाँ पर एक गोरिल्ला आ जाता है, जो बिल्ली के बच्चे को खाना चाहता है। गोरिल्ला से बचने के चक्कर में बिल्ली का बच्चा फिर से समुद्र में कूद जाता है और डूब जाता है। लेकिन इस बार उसको मिलती है एक मछली, जो उसकी जान को बचा लेती है और उसको उसकी माँ तक पहुँचा देती है। देखते हैं हमारे इस प्यारे से रिश्ते के लिए कौन कौन चैनल को सब्सक्राइब करता है और लाइक